नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल वेद संसार में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे छींक आना कैसे है शुभ। आपने ज़रूर नोटिस किया होगा कि आपके घर के आसपास कभी अगर छींक आ जाए तो लोग आपको बड़ी बुरी नज़र से देखने लगते हैं, जैसा कि ना जाने आपने क्या गलत काम कर दिया है। कहते हैं कि किसी काम की शुरुआत करने से पहले छींक का आना अशुभ होता है और आप छींक के आने पर अपना काम रोक भी देते हैं। अगर आप सच में छींक आने के बाद ऐसा करते हैं तो आप अनजाने में किसी शुभ काम को गंवा रहे हैं। क्यों, सोच में पड़ गए ना? भला कैसे? दरअसल ज्योतिष शास्त्र में छींक का आना अशुभ नहीं बल्कि शुभ माना जाता है, बशर्ते छींक किस समय पर आ रही है। आज हम आपको बताएंगे कि किस समय छींक का आना शुभ होता है। बहुत से लोग नए कपड़े पहनते समय छींक आने पर मान बैठते हैं कि इससे आपके कपड़े जल्दी खराब हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार छींक का आना खुशी की ओर संकेत करता है, जिसका मतलब होता है कि जल्दी आपको नए कपड़े मिलने वाले हैं। वहीं काम पर जाते समय किसी के छींकने पर हम मानते हैं कि यह काम पूरा नहीं होगा, तो वाकई एक गलतफहमी है, बल्कि इससे काम के होने की संभावना और बढ़ जाती है। हाँ, यह सत्य है कि शुभ समय पर छींक आना अशुभ होता है, लेकिन उस समय एक साथ 2 छींक अगर आए समझ लें कि आपका काम अच्छे से होगा। यही नहीं बल्कि अधिकतर लोगों का मान्यता है कि मरीज को दवा लेते समय छींक आना अशुभ होता है, बल्कि ऐसा नहीं है, बल्कि उस समय छींक आने से मरीज के जल्दी से ठीक होने की संभावना बढ़ जाती है। बता दें कि अगर खाने के बाद छींक आ जाती है तो वह स्वादिष्ट भोजन मिलने का संकेत है। दोस्तों, हमने अपने इस वीडियो में आपको बताया कि छींक का आना कैसे शुभ होता है। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, तो इसे लाइक और कमेंट करना ना भूलिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।